together and listening to the khyal and vichar of everybody. Obviously, this problem has to be sorted. The Nojwan have done a consultation and given a 5-point memorandum, which we will hand over to the Sikh Council to pass on to whichever Jathebandi wants to take control to try to resolve them. Is anybody working together, we can get things done. And the only thing I would like to say is, look, the main emphasis here was Satkar of Guru Granth Sahib Ji. And I think that what the problem is, if you looked in reality terms, how many of our people felt the pain? This is such a bunny. Kayan is felt kita, kayan kosh hoyani. A sanu address kani penny issue, kyoni inon fork pia. Because at the end of the day, Guru Sahib Sari Sari and Sanjaya. Islay, one of the points that the Nojwan have put forward is from the consultation is a prachar set up at all Gurdwara Sahibs that link the Sikh to the Guru Granth Sahib Ji. That's the main emphasis that we're going to give. Some of the points include making sure that in this country, what we need to do is we need to set up the beacon of light for the rest of the world. So people from other countries, Sikhs from other countries, see us setting the bar and then following suit. Some of the things that we need to do in this country is we need to know how many Maharaja Sroop there are, who has them, who controls them. And we need to set up the Satkar Hove, Kisna Hove, Koi Jathebandi that sets up spot checks to make sure all Gurukars are adhering to the Satkar that is set at Akal Takht Sangh Radha. Do you know what I mean? That's some of the things that we're sweating forward. So from the youth, all I can say is Tanwad to everybody for coming together, showing unity once again within 2 weeks. But right, the unity the Kaisi, Gurdwara Sahib ne, apne Nojwana de naal, Buzurga de naal, kele Punjab to veer aaya, itthe de aaya, sare ikatthe hoke, aaj phir tusi dikhaati. ਸਾਰੇ ਨੇ ਇਕੱਠੇ ਵਿਚਾਰਾ ਠੀਕ ਆ ਕਈਆਂ ਨੇ ਕਈ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਪਰ ਸਾਰੇ ਨੇ ਇਕੱਠੇ ਬੈਠ ਕੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਸਤਿਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਰੀ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਵਾ ਜੇ ਸਾਡੇ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ ਮਾਫੀ ਮੰਗਦੇ ਆ ਪਰ ਅਸੀਂ ਆਈ ਵੁੱਡ ਲਾਈਕ ਟੂ ਥੈਂਕ ਯੂ ਫਰਮ ਦ ਯੂਥ ਵੱਲੋਂ ਫਾਰ ਆਲ ਦ ਕਮੇਟੀਆਂ ਆਲ ਦ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਆਲ ਦ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਫਾਰ ਕਮਿੰਗ ਡਾਊਨ ਐਂਡ ਸਪੈਂਡਿੰਗ ਦ ਲਾਸਟ 2-3 ਆਵਰਸ ਟ੍ਰਾਈਂਗ ਟੂ ਰਿਜ਼ੋਲਵ ਦ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਐਂਡ ਆਮ ਸ਼ੋਰ ਵੀ ਵਿਲ ਬੀ ਸਪੀਕਿੰਗ ਟੂ ਸੀ ਕਾਉਂਸਲ ਆਫ ਸਪੀਕਿੰਗ ਟੂ ਮਿਸ ਨਾਊ ਟੂ ਪੁੱਟ ਦ ਫੋਰਵਰਡ ਫਾਰ ਦ ਯੂਥ ਵਾਂਟ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟਡ ਐਂਡ ਸੀ ਹਾਊ ਵੀ ਕੈਨ ਹੈਲਪ ਅਪਾਰਟ ਫਰਮ ਦਟ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਬੜੇ ਵੈਲ ਪੁਆਇੰਟ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਉਹਨੇ ਰੱਖੇ ਨੇ ਕਿ ਅਕਾਊਂਟੇਬਿਲਟੀ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਇੰਗਲੈਂਡ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਈਏ ਜੇ ਹੁੱਥੇ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਡਾਟਾ ਹੋਵੇ ਕਿੰਨੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਇਹ ਡਾਟਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਦੋਂ ਜੇ ਚੈੱਕ ਕਰਨੇ ਹੋਣ ਜਿੱਦਾਂ ਸਤਕਾਰ ਬੋਡੀ ਇੱਥੇ ਸੈਟਅਪ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਇੰਨੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦੁਬਾਰਾ ਗਏ ਅਤੇ ਇੰਨੇ ਬਾਕੀ ਕਿੱਥੇ ਗਏ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕੰਮ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਰਨੇ ਪੈਣੇ ਨੇ ਅਤੇ ਜੇ ਇੰਗਲੈਂਡ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਈਏ ਅਤੇ ਸਤਕਾਰ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਆ ਨੌਜਵਾਨ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਯੂ ਸਟਾਰਟ ਐਂਡ ਬੋਏ ਵਿਦ ਯੂ ਥੈਂਕ ਯੂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਇਹੀ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਅਸੀਂ ਸਲਾਹ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿੰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਬਲ ਦੇਵੋਗੇ ਅਸੀਸਾਂ ਦੇਵੋਗੇ ਸਾਡੇ ਵੱਡੇ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਹੋ ਸਕਦਾ ਅਸੀਂ ਇਹੀ ਅਸੀਸਾਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਹਾਂਜੀ ਜਿਹਦੀ ਡਿਊਟੀ ਸਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਵੋਗੇ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਮਾਰਾ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਸਮਰੱਥਾ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਪਰ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਸਾਂਝਤਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਪਿਆਰ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਰਿਸਪੈਕਟ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਖਾਲਸਾ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਅੱਜ ਖੁੱਲੇ ਵਿਚਾਰ ਹੋਏ ਆ ਭਈ ਅਸੀਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਭਾਈ ਕੈਮ ਸਿੰਘ ਵੀ ਬੜਾ ਸ਼ੋਅ ਕਰਦੇ ਭਈ ਹਰ ਵਾਰੀ ਹਫ਼ਤੇ ਵਿੱਚ ਤਕੜਾ ਸ਼ੋਅ ਭਈ ਦੇਖੋ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦਾ ਮੈਸੇਜ ਇੱਕ ਹੀ ਆ ਹੁਣ ਜਿੱਦਾਂ ਜੋ ਸਾਡੇ ਉਹ ਜਿੱਦਾਂ ਭਈ ਜਿਹੜੇ ਬੈਰੀ ਆ ਮੂਹਰੇ ਹੰਗਾਰੇ ਪਏ ਆ ਭਈ ਸਾਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਗੱਲ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੀ ਆ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਕਈ ਅਪੀਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਭਈ ਕਹਿਣਾ 2009 ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਈ ਕੋਈ ਬਾਦਲ ਸਰਕਾਰ ਕਰੇ ਐਸ ਟੀ ਪੀ ਸੀ ਕੁਛ ਕਰੇ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਪੈਣਾ ਉਹਨੇ ਕੁਛ ਕਰਨਾ ਨੀਗਾ ਜਿਹੜੇ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਆ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਵੋਟਾਂ ਲਈ ਰਾਮ ਰੀ ਨੂੰ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਪਖੰਡੀਆਂ ਨੂੰ ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਮਹਾਰਾਜ ਵੀਰ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਇੰਨੀ ਡਿਸਰੈਕਟ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਦੇਣਾ ਆ ਸੋ ਜੇ ਕਿਸੇ ਗੁਰੂ ਲਾਲ ਨੇ ਕੁਛ ਕੀਤਾ ਵੀ ਆ ਮੈਂ ਗਾਰੰਟੀ ਕਰਦਾ ਅੱਜ ਇਸ ਸਮੇਂ ਜੇਲ੍ਹਾਂ 'ਚ ਬੈਠੇ ਆ ਆਹ ਸਮਾਂ ਉੱਥੇ 3-4 ਵਜੇ ਸਵੇਰ ਵੱਜ ਗਏ ਹੋਣੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਤਨੇਮ ਕਰਦੇ ਸਿੰਘ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਲੜ ਰਹੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਡਿਸਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਰਾਮ ਰੀਨ ਦੇ ਕੇਸਾਂ ਵਿੱਚ ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕਹੀਏ ਆ ਕੇ ਕੁਛ ਇਹਦੀ ਮਦਦ ਕਰੋ 20-30 ਪੌਂਡ ਮਹੀਨੇ ਲਾ ਦਿਓ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਮੂਹਰੇ ਹੁੰਦਾ ਸਾਰੀ ਜਦ ਤੱਕ ਸਾਡੀਆਂ ਕਮਜ਼ੋਰੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਪਹਿਚਾਣ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਅਸੀਂ ਮੂਹਰੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਇੱਥੇ ਆਈ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਦੁੱਖ ਬਹੁਤ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਗੱਲਾਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ ਲਈਏ ਮੈਂ ਗਾਰੰਟੀ ਕਰਦਾ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਗੁਰੂ ਦਾ ਲਾਲ ਮੂਹਰੇ ਤੁਰਿਆ ਉਹਨੇ ਕੁਛ ਕੀਤਾ ਜਿੱਦਾਂ ਸ਼ਹੀਦ ਪਰਿਵਾਰ ਰੋਲ ਰਹੇ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਉਹਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਇੱਦਾਂ ਰੁੜ ਗਏ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੀ ਇੰਨੀ ਹਿੰਮਤ ਨਹੀਂ ਜਾ ਕੇ ਉਹਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨ ਦੀ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਪਰਸਨਲੀ ਜੇ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਫੜਿਆ ਅੱਜ ਤੱਕ ਇਨਾਮ ਰੱਖੋ 10-15 ਲੱਖ ਅਸੀਂ ਵਿੱਚੋਂ ਪੈਸੇ ਪਾਵਾਂਗੇ
क्यों नहीं इनाम रख सकते असं साढ़े गुरु खूह सिटे आ तो असं इनाम भी नहीं गल करते कहते एक हफ्ता हो गया सू पुलिस कहते फड़ नहीं होया पिंड इन्नी गरीबी आ 15-20 लाख तो अपने मापे बेच देंगे वो तो अजक जो बंद ने किया मैं गारंटी करता मोहरे आऊगा तुम सियाने बैठे साढ़े सामने तुम DSP ना उत्थे ऑर्गनाइजेशन गल करो SGP सा साडा कोई भरोसा नहीं गा ना बादल सरकार से बादल सरकार जो पग ला के टोपी पाओ सानू खुशी होगी पर तुम उत्थे जे धार्मिक स्थान के जो गल की भाई अमरीक सिंह की जैसे होर भी की कट्ठे होकर इनाम रखो जदों लग गया पता किन की वो फड़ होना बाकी जो सिंह संभालना काम वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह। धन्यवाद है भाई साहब जी का भाई गुरमीत सिंह जी सलोह तो वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह। उ सारे कट्ठे हो के जिन्ना इस तो कट्ठे हो के उत्थे उन्हें जोर पावांगे तो फिर अपना वो सिरे लगेगा जे आप इतों नहीं को करते तो उत्थे कुछ नहीं होना यदा करके जिहड़े उत्थे जथेबंदियां हुण काम कर रही उन्होंने नाल आप रल के इतों पूरी सपोर्ट दे के जे उन्होंने माया की लोड़ आ वो देिए जे मुंडे अपनी जेलों चा उन्होंने भी छड़ाइए उन्होंने वकील करिए फिर अपना फायदा होना जे उदा करिए तो उदा नहीं कोई गल बननी। वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतह। सो वार बार गल आ रही है कि इतने बैठे की कर सकते इतने बैठे क्योंकि तकरीबन सारे माइक तौर पर खुशहाल ने सो इन्ना ही कर दईए कि जिते लौटबंद लौटबंदा आप सहायता पहुँचा दीए गल आई सी एजुकेशन की जे पिंडां दे विच ग्रंथी पढ़े हो जाण ग्रंथी जां रागी प्रचारक पढ़े लिखे हो जाण तां सिक्खी दा प्रचार आपे हो जाणा। हुण इस वेले त्रासदी इह है कि गुरद्वारे सुन्ने पए ने जे उहदे विच ग्रंथी हैगी उह पढ़िया लिखिया नहीं हुक्मनामा लैण वाला कोई नहीं गुरद्वारे जरूर ने उह इह काम आपां नूं इत्थे बैठ के बजाय के किसी उत्थे ब्लेम करी जाइए जी प्रबंध श्रोमणी कमेटी आ नहीं करती नहीं असी आपो अपना जो पिंड सामभ लीए कि साढ़े पिंड का गुरद्वारा असी उत्थे पढ़िया लिखा ग्रंथी रखना तो यह साढ़े लिए इत्थे बैठिया का यह बड़ा एक जोड़ा योगदान होगा। हाँ जी भाई जसपाल सिंह जी वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतह। डॉक्टर साहब तो मेरे बाकी साथी मैं यही समझदा हैगा भी जो इस वेले आप पहला भी गल्लां सुनियां हैगियां ते हुण भी व्यू आए हैगे आ जिहड़ा खालसा पंथ इस वेले गंभीर संकट दे विच फस चुका आ असी अपने गुरु साहब का भी सत्कार नहीं करन जोगे रहे। एक समा सीगा जदों महाराज ने कहा सीगा भी 1.25 लाख से एक लड़ाऊँ तवे गोबिंद सिंह नाम कहाऊँ अज पिंड पिंड दे विच सिक्खी का कोई प्रचार नहीं है श्रोमणी कमेटी चंगी तरह फेल हो चुकी है अपने कामां तों जिहदा काम अज तो 70 साल पहला इस करके बनाई सी 80 साल पहला बई वो गुरद्वारा ना प्रबंध करेगी सिक्खी का प्रचार प्रसार करेगी वो नाकामयाब हुई है। इस वेले पंजाब दे विच अकाली गौरमेंट है बादल की बादल जिहड़ी जिहड़ा जिस थान के उत्ते यह दुर्घटना हुई है वह 15 किलोमीटर चमकौर साहब तो तकरीबन 15-16 किलोमीटर फतेहगढ़ साहब तो 30 किलोमीटर है चंडीगढ़ तो पांच दिन उत्थे कोई भी ना सरकारी कोई बंदा गया ना किसी गुरुद्वारे का बड़े गुरुद्वारे का प्रबंधक गया उत्थे उन्होंने लोगों को हमदर्दी जताने अपने गुरु की होई बेइज्जती दे लई उन्होंने लोगों ने गल करन दे लई जे पंजाब दे विच जिथे सिक्खी का घर आ उत्थे इहो जी हालत होगी तो असी बाहरले लोग जे बाहरले देशों में दुनिया के कोने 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 विच अई सिख रह रहे हैं गुरु नानक नाम लेवा तो उन्हां दी दुर्दशा कित्थे होगी। इस वेले जिदा मैं तुहानूं दस्सिया पंजाब दे विच खास तौर पर सिक्खी जिहड़ी हैगी उह जड़ां तों पटती गई है उन्होंने एक समा सी जदों जिहड़ा बुद्ध धर्म सीगा उह साउथ तों लैके नॉर्थ तक अफगानिस्तान तक उन्हां दा राज सीगा एक शक्तिशाली राज सीगा उह हिंदुआं ने उस वेले खत्म किया तो अज तुसीं उसी राह उत्ते तुहानूं तोरता है हरिमंदर साहब दे अटैक तों लैके अज तक असीं सिख भी इहदे विचों बेसले हाँ तो गौरमेंट ने तो इस चीज़ का कारण नहीं करना सीगा सानूं मैं एक तुहानूं सलाह देनी चाहुंदा हैगा असीं इत्थे पंजाब इंग्लैंड दे विच जिहदा 4-5 स्कूल साडे हैगे आ फेथ स्कूल असीं अपने अपने शहरां दे विच फेथ स्कूल बनाईए तां कि जिहड़ी इत्थे दी पनीरी हैगी आ उहनां दे विच असीं प्रचारक जिहड़े नैशनल करिकुलम दे नाल सिख धर्म दी गुरबाणी दी सिख इतिहास की सिक्ख्या लैणगे इतों असी प्रचार करके उत्थे पंजाब विच भेजांगे तां ही सिक्खी जिहड़ी हैगी वधू फुलूगी नहीं जे असी उहनां उत्ते इह रखांगे जिदां आपां अगे वी गल कीती हैगी आ असी आप तत्पर होईए तां असी इस संकट विचों निकल के असी सिक्खी दा बोलबाला कर सकदे आ। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। अज सिख चैनल दे वल्लों दित्ते होए सद्दे दे मुताबक गुरु ग्रंथ साहिब जी दे
कोई बेदबी की घटना मद्देनज़र रखद हो सारे ही तड़पते हुए हिरदे के नाल जुड़े गुरु पंथ खालसा ने अज एक बड़े दुखी हिरदे के नाल ये गल्लां विचारियां कि ये घटनावां हुई क्यों ने, गुरु ग्रंथ साहब जी की बेदबी क्यों हुई है, क्योंकि गुरु ग्रंथ साहब केवल सिखां दे गुरु नहीं बल्कि गुरु ग्रंथ साहब तो समुची इंसानियत दे गुरु ने, तो समुची इंसानियत दे भले और कल्याण दे लई गुरु ग्रंथ साहब ही इको एक उपदेश देने वाले ऐसे महान सतगुरु ने। फिर ग्रंथ साहब जी ही इको एक ऐसे महान सतगुरु जिन्हां नूं गुरु की पदवी मिली, ना किसी होर धर्म ग्रंथ नूं, ना कुरान, ना बाइबल, ना अंजील, किसी भी होर धर्म ग्रंथ नूं ना मिल सकी, पर गुरु ग्रंथ साहब जी मौजूदा और हमेशा हमेशा लई सतगुरु ने जिहड़े कि सानूं सर्व कल्याणता दा इंसानियत दा संदेश दिंदे ने। पर दुख होया उस वेले कि साध दी गुरां दी धरती जिसनूं आपां आखदे हां कि पंजाब वसदा गुरां दे नाम ते, उत्थे ही किसी दुष्ट आत्मा ने गुरु ग्रंथ साहिब जी दी बेदबी कीती जिसनूं सुन के सारे ही तड़प उठे। पर दुख होर ज़्यादा उस वेले वध गया कि पंजाब दी धरती ते घटना होई पर पंजाब दे विच ना पंजाब गौरमेंट नूं पता है ते ना पंजाब दी पब्लिक नूं पता लग्या, पता नहीं कहिंदे तां हाँ कि बड़ा इलैक्ट्रॉनिक मीडिया बड़ा फास्ट चल रहा है, पर इलैक्ट्रॉनिक मीडिया किधर चला गया। खैर इत्थे सिख चैनल ने आवाज़ उठाई, पर मैं हुण बेनती करदा कि चाहे देर आए दुरुस्त आए, तो हुण तां पता लग गया ना, हुण तां भाई साहब जी होरां ने दस्सिया कि सिंह साहब जी होरी भी सारे उत्थे जा आए, तो मैं पंजाब गौरमेंट नूं भी ये बेनती करांगा, अपील करांगा, चाहे तुसीं देखिया ये सुनिया कि किन्ने ज़्यादा सिख इस वेले अकाली सरकार तो इस करके नाराज़ ने कि उन्होंने गुरु के अदब सत्कार के लिए भी अजे तक ढुकदा जिहड़ा कि सख्त एक्शन होना चाहिए सी अजे तक नहीं उठा सके। आप जी ने बीते दो साल पहलों जिहड़ा 295A जिहड़ा रूल बनाया, एक नवा लॉ बनाया, मैं बेनती करांगा उस दे विच ये तां तुसीं लिखिया कि अगर कोई धार्मिक भावनावां नूं भड़काउंदा है तो उसनों 10 साल की कैद की सज़ा की मद रखी है, पर उस दे विच अमेंडमेंट कर लो कि जदों कोई इष्ट की बेदबी करेगा तो उसनों होर ज़्यादा सख्त सज़ावां देण दा तुसीं आपस दे विच विचार कर लो। पर फौरी तौर पर मैं पंजाब सरकार नूं अते होर अदारियां नूं, धार्मिक अदारियां नूं, खास तौर पर अकाल तख्त साहब जी के जथेदार साहब जी की इस वेले जिम्मेवारी बन जाती है कि गुरु ग्रंथ साहिब जी दे सत्कार नूं कायम करवाउण अते बेदबी करन वाले दुष्टां नूं जो भी सख्त तो सख्त सज़ा मिल सकदी है वह मिले। अज यूके दे सारे सिखां दे वल्लों इहो ही मंग कीती जा रही है। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। कौंसलर पटवाल साहब जी। हाँ जी डॉक्टर साहब, मैं तो फिर उही बेनती करांगा कि भी जिस तरह जिहड़ियां भी कौमां गुलाम हुंदियां उन्हां दा इह हाल हुंदा, राज बिना ना धर्म चले हैं, धर्म बिना सब दले मिले हैं। तो आप हर सिख अरदास भी करते है, राज करेगा खालसा आकी रहे ना कोई, राज भी खालस रहे तो आकी भी फिरदे, तो आह आकियां का काम आ, यह कोई पहला काम नहीं है, यह थां थां ते घड़ी घड़ी है हुंदे। बाकी गल जे आप कह लीए कि भी श्रोमणी कमेटी का आप भी इतों कुछ जरूर करना चाहिए, पिंड पद्धर से घर पद्धर से गुरु घर के प्रबंधक जोड़े वो किन्ने क गुरमत न जुड़े ज किन्न अवेयरनैस हैगी भी धर्म की साढ़ा, इन्हें भी गए मत्था टेकें कड़ा प्रसाद लिया ज पतासा रखे आम पिंड लिया तो आ गए। दूसरे पास जो ग्रंथी सिंह भी है ना, उन्होंने क्वालिफिकेशन की आ, सिर्फ यही आ कि भी गए वाहेगुरु का नाम जपया तो जबकि अपने पैसे लै जेब जपाए दाने आटा इकट्ठा किया तो चले गए, तो वह किन्ने लोगों रोंदे, सानू ये भी पद्धर अपना सैट करना पऊ। पर सारे नो वधिया चीज़ हैगा भी श्रोमणी कमेटी दियाँ आपां नूं ये तो पता हैगा भी जिहड़ियां इलैक्शन भी आ रही, हो सकदा इलैक्शन के चक्कर करके भी आ होया होवे। दूसरी गल ये हैगी कि भी जिहड़े अगे परख चुके लोग आम जिहड़े पिछों अपने उच्च पदवी वाले सिंह, मैं नां ना लवां, उन्होंने आंदियां ते जे पुछदे आ तो उन्होंने मूहों जिहड़े तख्तां दे उच्च पदवीआं ने उन्होंने मूहों यह गल सी भी 85% जिहड़े हैगे उन्होंने सिख धर्म का ही नहीं पता हैगा, खाण पीण वाले नशा पानी करन वाले बंदे हैगे। हुण आपां उन्हां गुरसिखां नूं मोहरे लियाईए
जेडे गुरसिख वधिया इस काम की गल कर सकते हैं, वधिया साडा धर्म दे नाल गल कर प्रचार करा सकते हैं, जो ये सिखी दे उत्ते पूरा पहरा दे सकते हैं, थोड़े थोड़े पैसे ला के बकाऊ माल लेंगे है। दूसरे पासे तो आप भी देखिए कि भी साड़ी कौम नू गुलामी चो कढ़न वाले किहड़े मोहरे आ सकते, असी उन्होंने मदद करिए। जिन्ना चिर असी गुलामी चो नहीं निकलते थां थां साडा आहा ही हाल होना। इको एक जिहड़ा मेन फ्रेमवर्क हैगा सिख कौम की अपनी आजादी की गल। धन्यवाद जी भाई अवतार सिंह जी। धन्यवाद जी। मैं थोड़ा होर तरह सोचदा जी। गुरु ग्रंथ साहब का सत्कार सिर्फ फिजिकल सत्कार सत्कार नहीं हुंदा। गुरु ग्रंथ साहब की जिहड़ी सिक्ख्या है, कॉन्सैप्ट है, जिहड़ा सिद्धांत है, जां नानक धूड़ मंगे तिस गुरसिख की, जो आप जपै अवरै नाम जपावै। साडी समस्या यह है असी अवरै नूं तां नाम जपाउण दीआं गल्लां करदे आं, कदे अपने बारे कीती है। मैं अठवाल जी नाल काफ़ी हद तक सहमत हाँ कि गुलाम कौमां दा हशर ही हुंदा है, पर की मेरा सवाल है आपां नूं पैनल ते बैठिआं नूं कि असी इस गल वास्ते भी गुलाम हाँ कि असी अमृत वेले उठ के नितनेम नहीं कर सकते, किन्ने कु करते हैं असी। मैनू पूरा विश्वास है, मैं धर्म का विद्यार्थी हाँ, मैं अपने पूरे विश्वास न कह रहा कि ना तो गुरु के पंथ उत्ते कदे भीड़ आउंदी है, ना गुरु ते भीड़ आउंदी है। भीड़ सिर्फ साढ़े ते आउंदी है। साढ़े ते भीड़ इस करके आउंदी है कि असी पंथ दियाँ गुरु दियाँ गल्लां ही करते हैं ते लोकां नू सुणाउंदे हैं, अपने आप नू नहीं सुणाउंदे। मैं ये कहना चाहुंदा है कि इस ट्रैजडी चों बेशक साडा मन इन्ना दुखी होया है इस सारी घटना तो, हर सिख का ही होया है। असी जज्बात विच आ के जोश विच आ के बहुत कुछ कह दिंदे आं, पर सचमुच ही मानसिक तौर पर हर गुरु का सिख, गुरु ग्रंथ साहिब नूं मत्था टेकण वाला सज्जन जिहड़ा है, इस घटना तो बहुत पीड़ित होया है। मैं ये महसूस करदा कि जिहड़ा काम साडे कंट्रोल च है, साडे अपने बस विच है, असी उह कर लईए। असी आप गुरु ग्रंथ साहिब का सत्कार सचमुच विचार रूप दे विच करना शुरू कर दिए, सतगुरु की सिक्ख्या दे नाल जुड़ जाइए। सतगुरु की बख्शिश हो जानी है, सतगुरु बख्शिश करते हैं, असी बख्शिश के पात्र बन जाइए। ये गल ठीक है, धन गुरु ग्रंथ साहिब ने जोत रूप की जिहड़ी शक्ति है वह खालसा गुरु खालसा पंथ में जुगत हो के वरतनी है, तो वह जिहदे विच गुरु ग्रंथ की शक्ति प्रगट होनी है गुरु खालसा पंथ में, वो अपने आप नूं इन्नी आत्मक तौर पर उच्चा बना लै कि गुरु ग्रंथ की जिहड़ी जोत है उहदी संभाल कर सके। फिर संसार की कोई ताकत नहीं, गुरु अकाल पुरख का रूप है, अकाल पुरख संसार नूं पैदा करने वाला। ठीक है, शैतानी विरतियां हमेशा होंदियां ते हमेशा ही रही हैं, गुरु साहब वेले भी रही हैं ते हुण भी है, आने वाले समय में भी रहनी है। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਇਹ ਇੱਕ ਵੱਖਰਾ ਫਰੰਟ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟੈਕਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਸਰਕਾਰੀ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਲੋਬਿੰਗ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਬਣਾਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਭਾਰਤੀ ਕੰਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਕਾਇਦਾ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇਹਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਲਾਅ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ, ਉਹਦੀ ਪੂਰਤੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਜ਼ਰੂਰ ਝਾਤੀ ਮਾਰ ਲੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਨਾ ਆਸ ਰੱਖੀਏ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਕਰੂਗੀ, ਜਾਂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਕਰਨਗੇ, ਜਾਂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦੇ ਗ੍ਰੰਥੀ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਕਰਨਗੇ। ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਵਾਸਤੇ ਆਪ ਕਰਨਾ। ਮੇਰੀ ਇਹੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਖਿਆ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਸਿਧਾਂਤ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜ ਲਈਏ, ਅਸੀਂ ਆਤਮਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਤਮਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਪਲੇਟਫਾਰਮ 'ਤੇ ਬੈਠਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਸਾਡੀ ਰਾਏ ਵੱਖ ਵੱਖ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗੀ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਲੜਾਂਗੇ, ਵੱਖ ਵੱਖ ਦਿਸ਼ਾਵਾਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਖਿੱਚਾਂਗੇ। ਜਿੱਦਣ ਅਸੀਂ ਵੱਖ ਵੱਖ ਦਿਸ਼ਾਵਾਂ 'ਚ ਖਿੱਚਣੋਂ ਬੰਦ ਹੋ ਗਏ, ਕਿਸੇ ਦੁਸ਼ਟ ਦੀ ਹਿੰਮਤ ਨਹੀਂ ਪੈਣੀ ਕਿ ਉਹ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਵੈਦਵੀ ਤਾਂ ਕੀ ਉਹਦੇ ਵੱਲ ਉਂਗਲ ਵੀ ਚੁੱਕ ਸਕੇ। ਮੇਰਾ ਇਹੀ ਸੁਨੇਹਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ, ਜੋ ਸੰਦੇਸ਼ ਇਹਨਾਂ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪ ਸਿੱਖ ਬਣੀਏ, ਪਹਿਲਾਂ ਮਨ ਪ੍ਰਬੋਧੇ ਆਪਣਾ, ਪਾਛੇ ਅਵਰ ਜਾਵੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਆਪ ਆਪਣੇ ਮਨ 'ਤੇ ਕਾਬੂ ਪਾਈਏ, ਆਪ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸਿੱਖ ਬਣ ਕੇ ਗੁਰੂ ਦਾ ਜੋ ਸਤਿਕਾਰ ਹੈ ਆਪਣੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਕਰੀਏ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਦੁਨੀਆਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਜਨ ਨਾਨਕ ਸਤ ਪੂਜਿਆ ਤੇ ਨਾਲ ਪੂਜ ਕਰਾਵਾ ਰਾਮ ਰਾਜ, ਫਿਰ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਪੂਜਾ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪੈਣੀ ਹੈ। ਸੋ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਸਿੱਖ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਗੁਰਸਿੱਖ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ। ਨੌਜਵਾਨ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਬੈਠੇ, ਹਾਂਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਤਾਂ ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਬਾਮੇਗਮ ਤੋਂ, ਹਾਂਜੀ, ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਦੁਖਦਾਇਕ ਘਟਨਾ ਹੋਈ ਆ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕਹਿ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਦਿੱਤਾ, ਬਹੁਤਾ ਕੁਛ ਕਹਿਣ ਦੀ ਤਾਂ ਹੁਣ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਜੋ ਇੱਕ ਦੋ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਨਵੀਂ ਖਬਰ ਆਈ ਸੀ, ਅੱਜ ਥੱਲੇ ਵੀ ਉਹ ਆਪਾਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ
ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸ਼ਖਸ ਜਿੱਥੇ ਸ਼ੱਕਿਆ ਕਿ ਇਹਨੇ ਕੀਤਾ ਇਹ ਹਰਕਤ ਕੀਤੀ ਆ ਉਹਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਲਿਆ। ਸੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਗਿਆਨੀ ਜੀ ਨੇ 290 ਦੀ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਤਾਰਾ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਉਹ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਕਿ ਉੱਤੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਜਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਜਾਂ ਉਹ ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਸਾਰਾ ਉੱਤੇ ਬਾਰੇ ਹੁਣ ਕੀ ਕਦਮ ਚੁੱਕ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਜਿੱਥੇ ਸਹਿ ਕੌਂਸਲ ਦੀ ਗੱਲ ਆਈ ਸੀ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਦੋ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੇਨਤੀਆਂ ਅੱਜ ਕਰਨੀਆਂ ਸੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਉਹ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਟੀਮ ਹੁਣ ਅਗਾਂਹ ਇੱਕ ਦੋ ਮਹੀਨੇ ਵਿੱਚ ਭੇਜਣੀ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ ਅਤੇ ਉਹ ਟੀਮ ਕਾਨੂੰਨੀ ਸਲਾਹ ਮਸ਼ਵਰੇ ਕਰੂਗੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਰਕਤਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਉੱਥੇ ਕਾਨੂੰਨ ਤਾਂ ਹੈਗਾ ਉਹ ਲਾਗੂ ਆਪਾਂ ਕਰਨਾ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਦੇਖਣਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਗਾਂਹ ਇੱਦਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਉੱਥੇ ਇਹ ਮੁੱਦਾ ਚੁੱਕਣਾ। ਅਤੇ ਜਿੱਥੇ ਆਪਣੇ ਸਿੱਖਾਂ ਬੱਚਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਇਹ ਮਸਲੇ ਚੱਕ ਰਹੀਆਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੀਆਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਜਾਂ ਕਿਹੜੀ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਆਪਾਂ ਉਹਦਾ ਡਟ ਕੇ ਸਾਥ ਦੇਈਏ। ਅਤੇ ਇਤਨੇ ਸ਼ਬਦ ਨਾਲ ਹੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ। ਸੁਭਾਵਿਕ ਹੀ ਕਿਉਂ ਘਟਨਾ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਹੈ ਬੰਦਾ ਭਾਵੁਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਨੌਜਵਾਨ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਜਜ਼ਬਾਤ ਪ੍ਰਗਟਾਏ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਦਾਸ ਸੋਚਦਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਕੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ। ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹੀ ਸੀ ਦੁੱਖ ਸੀ, ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਦੁੱਖ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਦੇਖੋ ਇੰਨੇ ਸਾਰੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸਿੱਖ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਆ, ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਿਆਰ ਤਾਂ ਹੀ ਹੋਇਆ। ਇੰਨੀ ਮਾੜੀ ਹਰਕਤ ਹੋਈ ਜਾਂ ਥਾਂ ਥਾਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਹਰਕਤ ਇਹ ਹਰਕਤਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਹੋ ਰਹੀ ਆ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਦੇਖੋ ਕੀ ਕਰੀਏ ਅਸੀਂ, ਕਿ ਹਰੇਕ ਸਿੱਖ ਦਾ ਫਰਜ਼ ਆ ਜੋ ਜੋ ਅਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਉਹ ਅਸੀਂ ਪੂਰਾ ਮਦਦ ਕਰੀਏ, ਇਹ ਗੱਲ ਸੋਚੀ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਚਲੋ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਜਾਗਰਤ ਹੋਈਏ। ਬਾਕੀ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋਈਏ ਤਾਂ ਹੀ ਗੱਲ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਆਹ ਦੇਖੋ ਪੰਥ ਇਕੱਠਾ, ਹਰ ਇੱਕ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਆਗੂ ਜਾਂ ਗੁਰਸਿੱਖ ਜਾਂ ਸੇਵਾਦਾਰ ਆਗੂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬਣਾਉਣਾ ਨਹੀਂ, ਹਰੇਕ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸਿੱਖ ਹਾਂ, ਜੋ ਜੋ ਅਸੀਂ ਦਾਨ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਸਮੱਤ ਬਖਸ਼ਦੇ ਉਹ ਹੀ ਸੇਵਾ ਬਖਸ਼ਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਵੱਲ ਨਹੀਂ ਦੇਖਣਾ। ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਜਜ਼ਬਾ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਰੀਏ। ਅਤੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਦੇਖੋ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ। ਦੇਖੋ ਸਾਰਿਆਂ ਸਿੰਘਾਂ ਵਿੱਚ ਆਸ਼ਾ ਆ ਕਿ ਦੇਖੋ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਡਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰੀਏ, ਦੇਖੋ ਸਾਨੂੰ ਜੋਸ਼ ਬਖਸ਼ੋ ਅਤੇ ਹੋਸ਼ ਬਖਸ਼ੋ, ਅਸੀਂ ਇੱਕਮੁੱਠ ਹੋਈਏ ਕਿ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰ ਸਕੀਏ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਇਹ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋਊਗਾ। ਦੇਖੋ ਜੋ ਅਵਤਾਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਅੰਕਲ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਸਰਕਾਰ ਜੋ ਅੰਕਲ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਉਹੀ ਮੇਰੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਫਿਰ ਆਈ ਜਾਵੇ। ਦੇਖੋ ਸਿੱਖੋ ਅਸੀਂ ਬਾਣੀ ਅਤੇ ਬਾਣੀ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਧਾਰਨੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਅਸੀਂ ਬਾਣੀ ਦੇ ਬਾੜੇ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੋਈ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਦੇਖੋ ਅਸੀਂ ਪੁਰਾਤਨ ਸਿੰਘਾਂ ਨਾਲ ਦੇਖੀਏ, ਅਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਦੀਆਂ ਦਾ ਜਾਂ ਹੋਰ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੀ ਆਗੂ ਦਿਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਿਤਨੇਮ ਦੇਖੀਏ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜੀਵਨ ਦੇਖੀਏ। ਸਿੰਘੋ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਮਾਰ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਗੱਲਾਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀਆਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਆਪ ਮੇਰੇ ਲਈ ਖੁਦ ਲੈਸਨ ਆ। ਦੇਖੋ ਜੇ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਕਰਨਾ ਆ ਪੰਥ ਲਈ ਕਰਨਾ, ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਪੰਥ ਦਾ ਕੁਛ ਬਣੇ, ਇੱਕਮੁੱਠ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਹੈਗੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਖਾਲਸੇ ਆ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ, ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਸਿਰ ਦਿੱਤਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਲਾਇਕ ਨਹੀਂ ਬਣੇ। ਇਹੀ ਬੇਨਤੀ ਆ ਸੰਗੋ, ਮੇਰੇ ਲਈ ਵੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰੋ ਅਸੀਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਦੇ ਲਾਇਕ ਪੁੱਤਰ ਬਣੀਏ, ਬਾਣੀ ਬਾਣੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀਏ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਪਿਆਰ ਵਧਾਈਏ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨਾਲ, ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰ ਸਕੀਏ। ਦੇਖੋ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਪੱਕਾ ਦ੍ਰਿੜ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਜੋ ਕੁਛ ਹੋਇਆ ਉਹ ਹੋਇਆ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋਇਆ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਪ੍ਰਤੱਖ ਨਜ਼ਰ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਆ। ਸਾਨੂੰ ਹਜੇ ਤੱਕ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪਿਆਰ ਕਿੱਦਾਂ ਪ੍ਰਗਟਾ ਸਕੀਏ। ਅਸੀਂ ਬਾਣੀ ਨਾਲ ਜੁੜੀਏ, ਸਤਿਗੁਰ ਆਪ ਬੌੜੀ ਕਰਨਗੇ, ਸਤਿਗੁਰ ਆਪ ਤਰੀਕਾ ਦੱਸਣਗੇ। ਇੰਨੀਆਂ ਬੇਨਤੀਆਂ ਭਗਵਾਨ ਕਰਨੀਆਂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਧੰਨਵਾਦ ਨੌਜਵਾਨ ਦਾ, ਸਾਰੇ ਨੌਜਵਾਨ ਜੋ ਕਿ ਇੱਥੇ ਵੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਅਦਬ ਪੈ ਕਾਇਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਭਾਵੇਂ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਵੀ ਕੰਮਾਂ 'ਚ ਹੋਰ ਟਾਈਮ ਕੱਢ ਕੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਕੋਈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਸਤਿਗੁਰੂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਬਖਸ਼ਣ। ਡਾਕਟਰ ਭੋਲ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਦ ਹਾਈਐਸਟ ਐਂਡ ਦ ਹੋਲੀਐਸਟ ਐਂਡ ਸੁਪਰੀਮ ਅਥਾਰਿਟੀ ਆਫ ਤਨ ਤਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਇਸ ਜੱਗ ਮੇਂ ਚੰਨ ਕਰਮ ਬਸੇ ਮਨਾਏ।
Gurbani has come to illuminate this world, and it only comes to abide in the mind with the grace of God Almighty. Sade layi eh jehda din na ajj, we need to stand together. United we can stand. If we're not united, we're going to fall. And that's what we need to work at. The respectful, the living guru, the Shabd guru, the perfect guru, an everlasting guru of Tantan Shri Guru Granth Sahib Ji. Even the lower courts of India has given Tantan Guru Granth Sahib Ji the living status. Treat him as a living guru. And we are all concerned what happened is totally unacceptable. Asi eh cheez nu kadi vi bardasht nahi karde ke sade guru de naal jo kuch bitya jis vi us murkh ne us dist ne kita hai oh rab da banda nahi ho sakda. If you don't see God in all, you don't see God at all. Eh main benti karde ha ke assi Sikh Council UK valon apne jinne vi jathedar ha unna da farz banda hai ke speak very very strongly and must get together on this strong actions so we can tell the world what Guru Granth Sahib Ji is our ist and we cannot live without Guru Granth Sahib Ji. Vaheguru Ji ka Khalsa. Vaheguru Ji ki Fateh. Very well. Sahib Ji dhanwad. Bahut bahut. Manku Sahib Ji Darbi to. Vaheguru Ji ka Khalsa. Vaheguru Ji ki Fateh. Eh dukh bhari khabar jehdi aa जदों सिख चैनल ने दिखाली तुसी यकीन करो उस वेले दिल नूं बड़ा दुख लगा ते मैं कौंसल स्पैशली क्योंकि डॉक्टर साहब होना ने इन प्रेजेंट किया सी ते मैं डॉक्टर होना दा भी बहुत धन्यवादी हाँ लेकिन जदों ये गल गुरुद्वारे दे विच चली ते तुसी यकीन नहीं करना कि शायद मैं अज ना भी आंदा क्योंकि कमिटमेंट ज़्यादा सी लेकिन बीबिया ने मैनू ये गल कही भी मनकू जी तुसी मैनू सानू पता भी तुसी चैनल ते जाना होना भी एक गल जरूर कर दियो भी जिस बंदे ने भी ये काम किया ना भी उहदे हाथ बढ़ के तो बाह बढ़ के उसे खूह सुट्टनियां चाहीदियां ते बीबिया ने मैनू ये गल कही मैं कहा कोई नहीं भी जे मैं गया तो मैं ये गल जरूर पहला कह दूँ इहदा भाव ये आ कि उन्हां बंदियां नूं जरूर सख्त तो सख्त सजावां मिलनियां चाहीदियां ते दूसरी जिहड़ी नाल मैं गल ये बेनती करनी चाहना यह कि डॉक्टर साहब ने भी गल कही है क्योंकि हिंदुस्तान दे विच लॉ जां सुप्रीम कोर्ट ने यह गल मान ली आ कि श्री गुरु ग्रंथ साहब जी जो जागदी जोत ते इन्हां दे नौ दे नाल कई करोड़ां दीआं जमीनां लग सकदियां ते दस दी बेनती है पंथ नूं भी जे असीं उस लॉ दे विच एक अमेंडमेंट होर कर लई जिद्दे भाई साहब होणा ने गुलशन होणा ने भी गल कीती सीगी कि जदों फिर इह अलाइव है असीं मानदे कि साडा गुरु अलाइव है तो मैं समझदा कि जे मेरी कोई बाँह बढ़ दे तो उसे सजा मिलती है अगर कोई मेरा सिर बढ़ दे तो वह मर्डर केस बन जाना तो क्यों ना यह दर्ज कराया जाए ये पूरा पहरा दिता जाए तो सानू ये फिर बहुते काम करने की लोड़ नहीं कानून ने सब कुछ करी जाना क्योंकि इष्ट दी बेद भी एज ए मर्डर केस विचारी जाए एग्जैक्टली अगर एज ए पर्सन अगर जे श्री अकाल क्योंकि जे आप ये कर लीए तो अद्धे से ज्यादा साडा जिहड़ा ये मसला हल हो गया तो दूसरी गल कि कठ की गल आई आ बिना कठ तो असं कुछ लै नहीं सकते सानू सारे की एकता चाहिए आ और सारे तुम बधाई के पात्र हो एक बार सारे सारे का बहुत बहुत धन्यवाद वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह धन्यवाद मानसा जी का जिन्होंने टाइम कट के डरबी तो आए ने ते संदेशा जो संगतां दा सी वो संदेशा आके दिता यह संदेशा मैं पहला पढ़ देव कि एक बजुर्ग है तुसी उहदी भावना देखी एक तो 20 पाउंड उन्हें भेजे ने दूसरा कहिंदा है कि अज तो हर सिख एक कसम खावे चाहे वह सहजधारी जां अमतधारी होवे जो पहला सिख अपने गुरु ग्रंथ की बेअदबी देखे वह उस वेले ही उस दुष्ट नूं मौत की सज़ा देवे मैं कसम खांदा हाँ कि अगर दस दस दे जथे इंडिया नूं भेजने हैं तो दास हरदेव सिंह ग्रंथी पहले जथे विच जाएगा ये बजुर्ग उहदे भावना भाव देखो भी घर बैठा वो क्योंकि बीमार से अज नहीं आ सकया वह कहिंदा मेरा सुनेहा पढ़ के दे दस दिओ कि अगर तुसी इंडिया नूं भेजना मैं दसां जिसे विच पहला मैं जावां ये भावना हाँ जी ज्ञान जी वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह घटना 12 और 13 दी रात नूं होई
और उसनों दबाने का यत्न किया गया और 17-18 की रात जी है इतने प्रोग्राम किया गया और 18 की रात का प्रोग्राम जोड़ा है उसने पूरे यूरोप में मैसेज दिता और उस मैसेज का जोड़ा असर है वो इधर ती हो के फिर जोड़ा इंडिया के पहुँचा तो अगले दिन जोड़ा 19 तरीक न एक बंदा जोड़ा लखबीर सिंह नाम का उत्थे अरैसट किया गया उदे कोलों जोड़ा है जो शक के आधार के उत्ते उसनों पकड़िया गया और उसकी पुछगिछ तो बाद दो बंदे जोड़े है उस ही पिंड के जोड़े है होर अरैसट किए गए हैं इस करके कार्रवाई जी है पुलिस की वो चालू हो गई है और उसका जोड़ा क्रैडिट है वह सिख चैनल में इस मामले के जाता है और सानू यह सोचना चाहिए ये सानू जोड़ा एहसास रखना चाहिए कि यह साडा जोड़ा चैनल है ये साडे चैनल जोड़े ने यह साडी जुबान है इस तो बिना असी गूंगे हाँ पूरे पंजाब दे विच मैं उस दिन फोन करके पूछया जो मैं पता लगा कि जो पिंड का नाम पहला आदमपुर ही समझिया उधमपुर नल्ला और ये 15 किलोमीटर चमकौर साहब तो 15 किलोमीटर फतेहगढ़ साहब तो यह मौजूद है और उसका पिछोकड़ जोड़ा जिस बंदे नू पकड़िया गया उसका जो सोच है वो प्यारे पनियारे की सोच दे विचों है इस करके असी ये देखते हैं कि ऐसे जोड़े लोग ने जिन्हां नू गुरु ग्रंथ साहब महाराज का जो सांझी वालता का संदेश है वो चुभता है क्योंकि सूरज तो सारियां नूं चानण दिंदा लेकिन उल्लूआं दे भा दी बिफता पै जांदी है इस करके उल्लूआं दा हमेशा उहदे नाल जिहड़ा विरोध रहना है और अज ये असी इस गल दी सानूं खुशी भी है कि साडे नौजवानां दे विच जिहड़े जज्बात ने जिहड़ी बात है वो ऐसी हुंदी क्योंकि असी इस दे विचों निकले हां लेकिन असी इस जज्बातां दे कहर भी देखे ने कि जो असी कट्ठे होके तुरे किसी ने सोचा नहीं चलदियां बसां दे उत्ते पथरा किया गया और अगले दिन असी वो खबरां पढ़ियां कि आ कुछ जिहड़ा है साडियां लायकियां नाल होया इस करके जेकर किते भी कोई घटना जिहड़ी वापरदी है एट ए टाइम पता नहीं जिन्ना चिर असी जिन्ना चिर सारे साधना दे द्वारा ये निश्चित नहीं हो जाता कि बंदा वाकया ही ये दोषी है उन्हां चिर एकदम जिहड़ी कोई कार्रवाई करनी किसी वेले वह प्रूफां नूं मिटाउण वास्ते भी हो सकदी क्योंकि उहदी जड़ तक जाण दी लोड़ हुंदी है बहुत सारे विचार जिहड़े है उदण भी कैम जी ने सारी गल जिहड़ी कही वह बिल्कुल असीं उसे ढंग दे नाल करदे रहे हां लेकिन अज असीं जिस तत्तियां ठंडियां हवावां दे विच्चों निकले और असीं आप उस चीज़ नूं हंडाया दास ने आप जेलां दे विच जा के उहनां लोकां नूं असीं मिले हाँ और अज भी वो साढ़े बच्चे साढ़े वीर जिहड़े है वो रोड़ रहे हैं इस करके कोई असी ऐसा प्रोग्राम दे दीए कि वो अजे पहलियां विधवावां जिहड़ियां ने उहनां नूं असी सांभ नहीं सके ये साड़ी कौम की जिहड़ी नलायकी है इस करके कोई ऐसा प्रोग्राम दे दीए कोई भी प्रोग्राम जिहड़ा असी बनिया बनाया राज बाबा बंदा सिंह बहादुर का गवा दिता 300 साल असी उस नूं पंडदे रहे उन्हां गल्लां दे उत्ते जिहदे विच उह दोषी नहीं सीगा और 300 साल बाद सानूं पता लगा कि वह गद्दार नहीं सी वह वफादार सी जिसने अंग अंग कटवा लिया लेकिन असी 300 साल सानूं अकल नहीं आई और गुरु का सच्चा सिख और वह असी उहदे उत्ते इल्जाम लाए कि उसने विआह करा लिया जदों कि गुरु ने रोकिया ही नहीं कदे असी सोचिया ही नहीं जे किसी ने मेरे वर्गे ने एक बारी किया ये गल्लां तो सानूं एक बहुत वड्डे संत ने जिहड़ा है वह टोक दिता और ऐसियां जिहड़ियां गल्लां ने और एक गल मैं होर कह दवां जो बहुत वधिया आया कि जिथे दुष्टां ने इहो जिहे काम करदे रहना देखो बाबा जरनैल सिंह जी प्रचार करन वास्ते चंदो कलां गए चंदो कलां दुष्टां ने गुरु ग्रंथ साहिब और पोथियां दा अपमान किया फिर की किया उस वेले मुड़ के उन्होंने जाके हमला कर दिता नहीं उन्होंने वो जथेबंदी खड़ी की और उस ढंग दे नाल काम किया कि गांह नूं इहदा पक्का बंदोबस्त हो सके
ਇਹ ਦੋਨੇ ਪੱਖ ਜਿਹੜੇ ਸਾਨੂੰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਮੀਰੀ ਔਰ ਪੀਰੀ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ, ਲੇਕਿਨ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰਾਰੰਭਤਾ ਹੈ ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਤੋਂ ਹੋਣੀ ਹੈ ਜਿੱਥੋਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ। ਔਰ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਦੂਜਾ ਪੱਖ ਜਿਹੜਾ ਵਰਤ ਕੇ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਦੇਖ ਕੇ ਅੱਜ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਉਹ ਸਮਰੱਥਾ ਸਥਾਨ ਔਰ ਸਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਵਿਚਾਰ ਕੇ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੇ, ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਕਾਰਵਾਈ ਹੈ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਜਾਏਗੀ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਗੱਲ ਆਈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਨੇ, ਮੈਂ ਬਰੀਫਲੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਜੋ ਗਿਆਨੀ ਨੇ ਉਹ ਅਨਪੜ੍ਹ ਨੇ। ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਓ ਜਿੰਨੇ ਅਸੀਂ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ 5 ਬੋਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਾਂ 6 ਬੋਰੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਾਲ ਦੀਆਂ ਦੇਵਾਂਗੇ, 6 ਮਹੀਨੇ ਦੀਆਂ 2 ਬੋਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਦੇਵਾਂਗੇ ਝੋਨੇ ਦੀਆਂ ਜਾਂ ਮੱਕੀ ਦੀਆਂ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸੋ ਕੀ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੋਊਗਾ। ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਲਾਉਂਦੇ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਲੁਧਿਆਣੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਘਟਨਾ ਹੋਈ ਅਤੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਗਿਆਨੀ ਜੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਗਿਆਨੀ ਜੀ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ, ਉਹਨੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਗਲਤ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੂੰਹ ਕਾਲਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਮੈਂ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਗਿਆਨੀ ਜੀ ਤਾਂ ਆਏ ਗਿਆ ਵਾਸਤੇ ਰੋਟੀਆਂ ਮੰਗਣ ਗਏ ਹੁੰਦੇ, ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਮੰਗਣ ਗਏ ਹੁੰਦੇ। ਜਦ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ 5 ਨੇ, 5 ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਗਿਆਨੀ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਗਿਆਨੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਲੋਕ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਉੱਥੋਂ ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਡਿਪਲੋਮਾ ਲੈ ਕੇ ਉਹ ਰਕਸ਼ੇ ਚਲਾਉਣ ਡਏ ਨੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ। ਅੱਜ ਇਹ ਇੱਥੇ ਦੀ ਕੌਮ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਭ ਤੋਂ ਅਗਾਂਹ ਵਧੂ ਆ। ਅਸੀਂ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਰਾਈਟਸ ਦੀ, ਕਦੇ ਇਸ ਕੌਮ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਆਪਣੇ ਗਿਆਨੀਆਂ ਦਾ ਕੀ ਰਾਈਟਸ ਆ, ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ? ਔਰ ਉਹੀ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਆ ਜਦੋਂ ਇੱਥੋਂ ਗਾਂਦੇ ਵਜਾਉਂਦੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਗੱਡੀ ਸਾਈਕਲ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਉੱਥੇ ਫਰਾਰੀਆਂ ਲਈਆਂ ਫਿਰਦੇ ਨੇ, ਕਦੇ ਇਸ ਕੌਮ ਨੇ ਸੋਚਿਆ? ਸਿਰਫ ਆਪਾਂ ਇਹ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਕਿ ਆਹ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਓ ਨੌਜਵਾਨ ਹਨ ਔਰ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਲੋਕ ਵੀ ਨੇ ਔਰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਜਾਣਨ ਵਾਲੇ ਵੀ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਜੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਉਹ ਅਖੰਡ ਪਾਠ ਕਰਾ ਕੇ ਚੱਲ ਜਾਈਏ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਗੁਰਦੁਆਰੇ 'ਤੇ 5-5 ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹੋ ਇੱਕ ਥਾਂ 'ਤੇ ਲਾਇਬ੍ਰੇਰੀ ਬਣਾ ਲਓ, ਇੱਕ ਥਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜੰਝ ਘਰ ਬਣਾ ਲਓ, ਇੱਕ ਥਾਂ 'ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਹੋ ਸਕੇ। ਔਰ ਇੱਕ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 3 ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਹੋਣ, ਜੇਕਰ 3 ਬੰਦੇ ਅਵੇਲੇਬਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਔਰ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਆ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਜੇਕਰ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਅੱਜ ਦੀ ਮਰਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ, ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਬਣੀ ਹੋਵੇਗੀ ਮੰਨਾਂਗੇ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ, ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਦੂਜੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਖੜ ਜਾਣਗੇ। ਔਰ ਮੈਂ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਅਸੀਂ ਡਿਸਿਪਲਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੈਂ ਅੱਜ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਮਰਿਆਦਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਜਿਹੜਾ ਉਸੇ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਨਾਲ, ਲੇਕਿਨ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਉਹ ਹੈ ਉਨਾ ਚਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਹੀ ਮੰਨਾਂਗੇ। ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਕੋਈ ਜੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ ਕਰਦੇ, ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਮਰਿਆਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਡਿਸਿਪਲਨ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਕਦੇ ਕਾਇਮ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਸਕਾਂਗੇ। ਇਸ ਲਈ ਇਹ ਸਨਿਮਰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਉੱਥੇ 3 ਬੰਦੇ ਪਕੜੇ ਜਾ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਔਰ ਇਹ ਕਾਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕਿਉਂ ਹੋਇਆ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਉਹ ਖਬਰ ਦਬਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਣੀ ਸੀ ਇਹ ਚੈਨਲ ਕਰਕੇ। ਅਮੈਰੀਕਾ ਥਾਣੀ ਇੱਥੇ ਆਈ ਖਬਰ ਔਰ ਇੱਥੋਂ ਸਤਪਾਲ ਸਿੰਘ ਹੁਣੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਫੇਸਬੁੱਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਾਈ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਅੱਜ ਵੀ ਔਰ ਜਦੋਂ ਆ ਮੀਟਿੰਗ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸੰਪਰਕ ਰਿਹਾ। ਔਰ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਓ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਛੋਟੇ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਜੇ ਆਪਾਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਗਏ ਨਾ ਜੋ ਮੰਗੋਗੇ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ, ਅਤੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਇਕੱਠੇ ਨਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦਾ ਰਾਜ ਜਿਵੇਂ ਖੇਰੂ ਖੇਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਹੋਸ਼ ਅਤੇ ਜੋਸ਼ ਦੋਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਰਲ ਕੇ ਚੱਲਣਾ। ਇੱਕ ਮੈਂ 3 ਮਿੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਬੰਦਾ ਸਿੰਘ ਬਹਾਦਰ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਜਦੋਂ ਉਹਦੇ ਹਥਿਆਰ ਔਰ ਸਭ ਕੁਝ ਜਿਹੜਾ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਕਿ ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਤਾਕਤ ਸੀ, ਵੀ ਹਥਿਆਰ ਤਾਂ ਖੁੰਡੇ ਨੇ, ਬੰਦੇ ਸਿਰਫ ਇੰਨੇ ਨੇ, ਕਿੱਦਾਂ ਇਹ ਇੰਨਾ ਚਿਰ ਇਸ ਵੱਡੇ ਸਾਮਰਾਜ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਲੜ ਗਏ? ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੇਕਰ ਆਉਣਾ ਤਾਂ ਆਓ। ਔਰ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਸੀ, ਇੱਕ ਜਵਾਨ ਸੀ, ਇੱਕ ਬਜ਼ੁਰਗ ਸੀ, ਔਰ ਇੱਕ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਬੱਚੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਉਹਨੇ ਉਹ ਜਵਾਨ ਦੇ ਹੱਥ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਛੱਕ ਲਓ, ਤੁਸੀਂ ਬਚ ਗਏ, ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਕਰੋਗੇ। ਜਵਾਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੇਰੇ 'ਚ ਜੋਸ਼ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਹੋਸ਼ ਦੀ ਵੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਉਸਨੇ ਉਹ ਫੁਲਕਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਬਜ਼ੁਰਗ ਦੇ
तो गुरु प्यारे बजुर्ग ने फिर की किया उसके चार हिस्से किए, चार हिस्से करके तिना भी दते, तो जोड़ा चौथा पहरेदार से अरदास करके उन्होंने भी आवाज़ मारी कि गुरु का लंगर तैयार है, आज अशक लै। और अज सा हालत यह है कि असी सारे अहदे चाहते हैं कि एक साढ़े परिवार नहीं मिल जाए, दूजे किसी मिले, फुलके की तो गल ही छड़ दो, आओ रल मिल के आप करिए, इस सेवादारियां ने सेवादारियां के तौर के उत्ते नभाइए, तो जो मांग है ठाकुर अपने तो सोई सोई हो देवे, उ कुछ मिल जाएगा। भुलना चुका ली खेमा, धन्यवाद, वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। सो धन्यवाद है ज्ञानी जी का सांझे तौर ते मदद ते अखीर दे उत्ते, क्योंकि टाइम भी काफी हो, कैम जी हो आखरी संपर्क करो इन्हों लैके चलो, इन्हों गल्लां सुनो, की कहना चाहते हैं। कई बार साढ़े को टंग नहीं हुंदा कहन दा, जज्बाती होकर बंदा कुछ कह जांदा, मतलब होर हुंदा हुंदा समझ लगी। मैं एक बार फिर कह दूंगा, सानू सत्कार करना चाहिए सारे का, जेड़े भी इस वेल सेवा कर रहे हैं पंजाब, जेड़े भी जथेबंदी होणगे, जेड़े भी होणगे, असीं उन्हां नूं मदद करिए कि असीं कर सकते हैं, वो उस वास्ते सिख काउंसल लीड लेवे, असीं बेनती करांगे कि असीं सपोर्ट करिए एक दूजे नूं। एक फाइनल गल, मैं एक गल कही सी भाई कि लिसन, द होल थिंग इज, द होल सिचुएशन इज द, साडे कोल प्यार लिंक है नहीं मारद नाल, इह गल्लां करे हो रही ना, मजोरिटी ऑफ आ कम्यूनिटी वो प्यार लिंक दर्द है नहीं, साढ़े कल महाराज ने कृपा की वो कि जागते अच्छी देखिए किन्ने जागते सके, पर कई है नहीं। असी इस उपराले वास्ते इतने कवेंट्री के असी एक प्रोग्राम लिखा, तो असी बेनती करा कि हर एक कलश व्यक्ति देख रहा, हर एक जथेबंदी देख रही, हर एक गुरद्वारा कार्यक्रम गुरु घर देख रहा, वो भी एक प्रोग्राम असी कर रहे हैं कवेंट्री, वो अपने शहर करो। असी की कर लगे हाँ, आह 27th of August टू द 3rd of September, बिकॉज गुरु ग्रंथ साहब जी का प्रकाश पला उस तो आना है 1 सितंबर में, फोर मिडल ऑफ वीक, वह सारा हफ्ता असी अमृत वाला वीक उन्होंने दिता, नाम दिता। असी के लिए वदकती इस वे सारे सिख कौम के लिए नौजवान द डोंट अंडरस्टैंड पंजाबी, डोंट अंडरस्टैंड गुरमुखी, डोंट अंडरस्टैंड द रैत मरा द एनीथिंग लाइक दैट, व्हाट्स गोना हैपन फॉर वन वीक इज वी विल डू अमृत वाला, एवरीवन विल कम ऑन द स्क्रीन, इट्स गोना बी ट्रांसलेशन ऑफ पंजाबी और गुरमुखी और द पाठ है, इट्स स्टार्ट 4 o'clock इन द मॉर्निंग, 8 बजे फिनिश होना, फिर रात में फिर इकट्ठे होकर 6 बजे रेरा स्थाप होगी, आरती होगी, श्लोक मतलब नौवा कीर्तन जो 24 पाठ होंगे, फिर उस बाद गेम्स डॉजबो कबड्डी PSV ओ दिस, व्हाट वी ट्राइंग टू डू इज ट्राइंग टू यूनाइट द सिक्स बैक विद द गुरु, एंड द वे वी गोना डू दैट इज बाय टेकिंग बैक टू द गुरु घर, बिकॉज साडा गुरु घर साडी जड़ा, जे असी अपने नौजवानों नू अपने बजुर्गों नू सारे असी इकट्ठे बैठ के एक थां बह सकीए, वह हैगा गुरु घर, तां कड़ा सारा कुछ हो सकता। तो सही वारी मैं फिर भी बेनती कर दिंदा, कई वारी न्याणे यंग हुंदे आ, सियाणे दी लोड़ हुंदी आ कि तुसीं थोड़ा जिहा तरीका हुंदा समझाउण दा तरीका हुंदा वा, असी बेनती करके जे कोई गलतियां हो जांदियां हुंदियां ना कई वारी, तुसीं समझाउण के उहनूं ठीक करके इकट्ठे करके असीं पंथ नूं गां लै के जाइए, लैस मेक यूनाइटेड किंगडम, एक यूनिटी के सारे दो बाकी देश के है दुनिया के सिख रह रहे हैं वो देख सकन कि इतने जो सारे इकट्ठे हो सकते हैं ना, तो सारे नौजवान बजुर्ग भी सारे इकट्ठे हो सकते हैं। ये सारी बेनती हैगी कि तुम प्लीज़ अमृत वेला वीक आओ, कल कवेंट्री की संगत है, फॉर मोर इनफॉर्मेशन यू गो टू सीक यूथ प्रोजेक्ट ऑन फेसबुक, सो जस्ट टाइप इन facebook.com/seekyouthproject, एंड ऑन देयर वी गॉट ऑल द इनफॉर्मेशन, एंड वी वुड लाइक ऑल गुरु कार्स all organizations to get involved and get to in their share, eh binti hai ki apne sikhan nu guru granth sahib nal phir jodiye, wahguru ji ka khalsa wahguru ji ki fateh. ye jo program ne chal rahe ne sikh channel te ad vi chal rahi hai utthe tusi dekh sakde ho, akhir de utte main eh kehna chahwanga ki jo program tusi itthon sikh channel to dekhya si veerwar nu oh mainu india to pata lagge utthe telephone aaye ji saath इटली तो उन्होंने लड़की रही थी इटली देखिया वो लड़की ने इंडिया टेलीफोन किया फिर जाके इंडिया पता लगा तीजे था सो ये जो मीडिया उत्थे दा गुलाम है आपां इत्थे आजाद हाँ आपां घट्टो घट्ट जिन्नी योग हो सकते जिन्नी आवाज़ उठा सकी सिख चैनल तुहाडा अपना चैनल है वो उठा रहा है अते अखीर दे उत्ते मैं समअप ये करदा कि 20 जे कल नूं उन्हां पछतावा दिवस मनाउणा है सहज पाठां दे भोग पैने ने ते ते उत्थे जथेबंदियां शायद सारे उत्थे पहुंचन कल 22 तरीक अते जो यूथ उत्थे दा उठिया है उहदा सदका की होया कि उन्होंने उत्थे मीटिंग कीती ते उन्होंने DSP नूं सीधा चैलेंज किया उहदे सीधी उहनूं टेलीफोन करके
दो दिन दिते फिर दो दिन जे दो दिन नहीं फड़दे तो असी फिर सज़ा आप देवे वह सदका की होया कि डी एस पी उत्थे दा जिहड़ा एस एस पी एस एच ओ सारे उत्थे गए तो उन्होंने तफ्तीश करनी शुरू कर दी एक दिन गुजर गया हले नहीं तो एक दिन उन्होंने को बाकी है ये आप जो हर एक अपन ढंग वरतना पैना जो सियाने इधर वरतते हैं तो यूथ में जोड़ा वो ढंग वरत जो उन्होंने उत्थे कहा ना उन्होंने तो बड़ी शब्द सख्त शब्दावली वरती है कि असी सामने खड़े करके हाथ बढ़ देने क्योंकि उन्होंने बेजोश है तो उन्होंने भी ये नोटिस लिया गया सो ये गुरु ग्रंथ साहब जी जो बेअदबी हो रही है ये इस तरह थम पैनी है अगर असी कट्ठे हो के पहला भाई साहब ने दसिया कि असी आप सिख बन जाइए आप सत्कार करना सीख लीए जो आप सीख गए तो फिर दूसरा सत्कार करना आप दसांगे सो ये नाल अज का जो प्रोग्राम है काफ़ी समय चल रहा है मैं सारे वीर नौजवान ने इन्हों का भी धनवाद करदा जिथे जिथो चल के आए बहुत दूरों दूर चल के आए सारे धनवाद सिख चैनल वालों इस घटना की निखेधी करते हैं सिख चैनल वालों जो पहला भी असी पढ़िया कि असी पुरजोर इतों ही नहीं यूरोप सारा यूरोप सुन लिया पुरजोर निखेधी करते हैं कि जो घटना हुई है उन्होंने दोषियों को फड़ के सज़ा जो टुकती है जो बनती है वो सज़ा दी जाए ता कि दोबारा यहोजा कदम ना कोई पड़ सके हाँ जी लास्ट वन माफ करना दो मिनट एक अद्धा पहली गल मेरा ख्याल जो भाई कैम सिंह सहमत आ जी सू क्या भाई इतने यूके भोग रखे जाए जो हो पिछे होया सारे कट्ठे हो के एक थान जाके जा सारे पासे पर तुसी साने तुसी सोच लो कि दूजी गल जी कानून की गल की भाई हिंदुस्तान ने कहता भाई गुरु ग्रंथ साहब भी लिविंग परसन आ पर वो हिंदुस्तान लिखा भाई असं लंबे वाल वाले हिंदू हाँ वह तो बदलिया नहीं गा सानू ये भी असं भी अपील करते जिदा तुम सरकार योग सारे इतने आ गए सिख कौंसल भी आज प्रैशर पाओ भी असं लंबे वाल वाले हिंदू नहीं गए वह मते पास करी जाते हैं सानू खुश करनू हाँ जी वो सानू मते पढ़ के खुश करनू करी जाते भाई देखो आ करते पर एक्चुअली सानू वह हिंदू समझते सो जिदा भाई कैम सिंह ने कहा असं भी कहने जो सरकार कैंपेन सारे इतने आ गए गुरुद्वारे साहब भी तुम भी जो होया पिछे वह भी तुम इतने सहज पाठ रखो या कानपाठ रखो भोग पाने चाहिए प्रोग्राम जो उलीकणगे सिख चैनल तो लाइव दिखावांगे पश्चाताप दा प्रोग्राम जो भी मनाउणा है वो तुहाडे उत्ते है सिख संगतां उत्ते वो तुसीं करके प्रोग्राम बना के सानूं दसो असीं इत्थों तुहाडी सपोर्ट करांगे ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸਮਾਪਤੀ ਹੈ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।